Remember means पुरानी बातों को ताजा करना और याद अखने के लिए उन्हें याद करना R.E.M.E. R.E.M.E. M.B.E.R. Remember Example मुझे माफ कर दो मुझे आपका नाम याद नहीं है I am sorry I am sorry I don't remember I don't remember Your name Your name अब हम remember का idiom देखेंगे Idiom Remember me to someone Mean ऐसे व्यक्ति को नमस्कार कहना या शुब कामना भेजना जिसे बहुत दिन से नहीं देखा हो Example कृपय अपने बड़े भाई को मेरा नमस्कार कहें Please remember me Please remember me To your elder brother Remembrance Mean किसी ऐसे व्यक्ति को याद करना और उसके प्रती सम्मान प्रकट करना जिसकी मृत्यू हो चुकी है R.E.M.E.M. R.E.M.E.M. B.R.A.N.C.E B.R.A.N.C.E Remembrance Example युद में मारे गए स्थानी हेसेनिकों की याद में कारेकरम आयोजित किया गया था A service was held A service was held In remembrance In remembrance Of local soldiers Of local soldiers Killed in the war Killed in the war Remind Mean किसी को कुछ याद दिलाना R.E.M.E.M.E.M.D. घ्यान रहे आप कोई चीज जब अपने आप याद करते हैं तो उसे रिमेंबर कहते हैं और यदि किसी व्यक्ति या वस्तु के कारण आपको किसी चीज की याद आती है तो उसे रिमाइंड कहते हैं Example उसने बच्चों को हाथ दोने के लिए याद दिलाया She reminded The children To wash their hands Reminder Meaning याद दिलायने वाली वस्तु या पत्र या स्मरण पत्र R-E-M-I-N-D-E-R Reminder Example हमें एक स्मरण पत्र प्राप्त हुआ है कि हमने बिजली बिल का भुगता नहीं किया है We received a reminder We received a reminder That we hadn't paid That we hadn't paid The electricity bill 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 झाल झाल